take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं इस वीडियो पे अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू देने वाला हूँ जेब मैक्स प्लस V2 गेमिंग कीबोर्ड का। तो ये कीबोर्ड मेरा हाथ में है, इस कीबोर्ड का बॉक्स, और इसमें कोई आउटर पैकेजिंग भी नहीं था, ऐसी टूटा फूटा बॉक्स आ गया जेब्रोनिक्स से, एकदम फटा हुआ बॉक्स। इतना प्राइस पे करते और बॉक्स भी ठीक से नहीं देते, तो सोच लीजिए क्या हालत होगा जेब्रोनिक्स। सो गाइस, सबसे पहले आता है मैंने ये कीबोर्ड क्यों लिया। तो ये कीबोर्ड का प्राइस इतना ज़्यादा है, मतलब 2500 का ऊपर इसका प्राइस है, और मैंने इसको लिया ओनली रीज़न है ये प्रोडक्ट मुझे बहुत सस्ता में मिला, 40% कूपन ग्लिच था शायद, और इसका प्राइस मुझे मिला 1649। तो मैंने सोचा इतना कम में मिल रहा है तो ले लेते हैं, और मुझे ये प्राइस में भी मुझे वैल्यू फॉर मनी नहीं लगा, क्योंकि HP का एक कीबोर्ड आता है GK320 जो मैंने पहले रिव्यू कर दिया, उसका प्राइस 1400 का नीचे है, और उसका क्वालिटी मुझे इससे भी अच्छा लगा, उसका जो प्लास्टिक क्वालिटी है। तो यहाँ पे इतना प्राइस आप पे कर रहे हो, यहाँ पे मेटल का कोई बेस भी नहीं है, मतलब मेटल बेस नहीं है, यहाँ पे फुल्ली प्लास्टिक बॉडी है, और बाहर से पीछे से ऊपर पूरा प्लास्टिक बॉडी है, थोड़ा भी एक मेटल का प्लेट लगा देते हल्का करके, वो भी एक अच्छा लुक दे देता है। यहाँ पे इतना प्राइस आप पे करते हो फिर भी आपको कोई मेटल का प्लेट नहीं मिलता। और अगर मैं बात करूँ पहले जो था मैक्स प्लस V1 मतलब वर्जन 1 वाला, वो इससे भी ज़्यादा बेटर क्वालिटी था, उसका लुक भी अच्छा था। यहाँ पे मतलब जैसे तैसे कीबोर्ड बना दिया, V2 का चक्कर में एकदम बर्बाद कर दिया। वर्जन 2 अपडेट करना चाहिए, कुछ बेटर करना चाहिए, RGB दे देते, वो भी नहीं है, मतलब एकदम बेकार कर दिया। और यहाँ पे आपको RGB नहीं मिलेगा, बहुत लोग सोचते हो कि इतना पैसा देने के बाद आपको RGB मिल जाएगा, वो नहीं है। यहाँ पे फिक्स कलर का लाइट है। बस अगर मैं बात करूँ तो इफेक्ट का, तो इफेक्ट चेंज नहीं करने से बेटर है आप एक फिक्स कलर पे रख दीजिए, नहीं तो कलर डिम कर दीजिए। तो इफेक्ट चेंज होता रहता है, वो ज़्यादा बकवास लगता है, बहुत ज़्यादा। तो उससे बेटर है आप सिंगल कलर रख दीजिए, और इफेक्ट का इतना देके नहीं देके कोई फ़ायदा नहीं है। अगर RGB होता तो इफेक्ट का वैल्यू होता, क्योंकि वहाँ पे लाइट का कलर चेंज होता है, यहाँ पे वो भी नहीं होता। सो गाइस, सबसे पहले आता है प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे मैं आपको अनबॉक्सिंग दिखा रहा हूँ। ये टूटा फूटा वाला पैकेट में कोई अमेजोन का भी पैकेट नहीं दिया, डायरेक्ट बॉक्स चिपका दे दिया। सो गाइस, यहाँ पे मैं भी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ जेब मैक्स प्लस V2। तो यहाँ पे बॉक्स का हालत पूरा ख़राब है, पूरा डैमेज है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे स्टिकर मार दिया, कोई आउटर पैकेजिंग नहीं था। तो इसको खोल के देखते हैं अंदर कैसा है। अंदर का प्रोडक्ट सही है या पूरा डैमेज है। तो की के रिमूवर मिल जाता है, जो इतना काम का होता भी नहीं है कभी। और यहाँ पे बॉक्स का अंदर, तो यहाँ पे प्लास्टिक डैमेज है, ऊपर का अंडर का प्रोडक्ट बाजी है उसके लिए, नहीं तो ये भी जाता, मतलब जैसे तैसे बॉक्स को हैंडल किया। तो यहाँ पे क्वालिटी ठीक ठाक है, इतना भी खास नहीं लगा। प्लास्टिक है, पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, थोड़ा भी मेटल नहीं है। तो यहाँ पे केबल को राउट कर सकते हो, लेफ्ट राइट, नहीं तो एकदम सीधा। तो ये चीज़ बहुत अच्छा लगा मुझे। सो गाइस, अभी आता है प्रोडक्ट का मेन रिव्यू पे। तो सबसे पहले आता है इसका बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन। तो इसका अगर मैं बिल्ड क्वालिटी बात करूँ तो काम चल जाता है, मतलब इतना बेकार मैं नहीं बोल सकता। इसका बिल्ड क्वालिटी थोड़ा भी बेकार नहीं है, प्लास्टिक है, फुल बॉडी प्लास्टिक है, फिर भी प्लास्टिक इतना चीप नहीं है। मतलब इतना प्राइस अगर ले रहे हैं तो थोड़ा बहुत तो अच्छा देना ही पड़ेगा। और की कैप का क्वालिटी अच्छा लगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। की कैप का जो बिल्ड क्वालिटी है, जो टेक्सचर है थोड़ा बहुत, वो काफ़ी अच्छा लगा। और अभी आता है इसका डिज़ाइन। तो डिज़ाइन में पूरा पुराना ज़माना वाला डिज़ाइन लगता है। की कैप भी फ्लोटिंग नहीं है। पहले वाला जो वर्जन था मैक्स प्लस, एक अच्छा लुक था, वहाँ पे मेटल का प्लेट था, एक परफेक्ट लुक आता था। यहाँ पे कोई लुक नहीं है वैसा, वो एक बकवास एक लुक बना दिया यहाँ पे। सो गाइस, अभी आता है कीबोर्ड का प्रोस पे। तो यहाँ पे अगर मैं प्रोस का बात करूँ तो सबसे पहले आता है इसमें ओटेमो ब्लू स्विच मिलता है। तो अगर आप कोई दूसरा ब्रांड पे जाओ, जैसे HP रेडगियर, वहाँ पे आपको ओटेमो नहीं मिलता, वहाँ पे दूसरा स्विच चिपका देता है। जैसे HP में आपको देता है केयर GD ब्रांड का, और रेडगियर में देता है कॉन्टेंट ब्लू स्विच। तो ये सब ब्रांड का मैंने पहले नाम ही नहीं सुना। तो ओटेमो बहुत ज़्यादा फेमस ब्रांड है, आप इसको चेरी MX से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि उसका प्राइस बहुत ज़्यादा चला जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा चला जाता है चेरी MX ब्लू स्विच का कीबोर्ड का प्राइस। तो उस हिसाब से इसका ठीक लगा मुझे ओटेमो स्विच के लिए। और यहाँ पे आपको ब्रेडेड केबल मिलता है। मैंने अभी तक जितना मैक्सिमम कीबोर्ड देखा 2000 का नीचे, किसी में ब्रेडेड केबल आपको नहीं देता, एक मोटा सा वायर दे देते, बट ब्रेडेड नहीं देते। इसमें आपको वो चीज़ दिया गया है। और यहाँ पे आप वायर जो है वो राउट कर सकते हैं, पीछे से भी और साइड से भी। यहाँ पे आपको 2 ऑप्शन मिलता है, वो चीज़ के लिए मुझे बहुत अच्छा लगा इसका। सो गाइस, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसका कॉन्स पे, तो यहाँ पे आपको कोई RGB नहीं मिलता, मतलब इतना प्राइस पे करने के बाद कोई RGB नहीं मिलता। यहाँ पे आपको फिक्स लाइट मिलता है।
और सेकंड कौन सा, यहाँ पे आपको मेटल बॉडी नहीं मिलता है, मतलब मेटल का ऊपर प्लेट देने से, एक हल्का करके प्लेट लगा देने से, जैसे पहले कॉस्मिक वाइट नियॉन में आता था ऊपर एल्यूमिनियम का एक प्लेट चिपका देते थे, उसके लिए उसका लुक एकदम प्रीमियम हो जाता था। तो यहाँ पे इसका लुक थोड़ा भी प्रीमियम नहीं लगता क्योंकि ये प्लास्टिक है, प्लास्टिक के लिए इसका लुक एकदम चीप लगता है। जैसे HP का GK 100 पे वो बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है दिखने में, उसका एक हल्का सा एक मेटल का प्लेट है ऊपर, उसके लिए बस वो प्रीमियम बना देता है। और रेड गियर का शैडो ब्लेड पे भी एक मेटल प्लेट लगा के उसका लुक अच्छा कर देते हैं। बट यहाँ पे कुछ नहीं है, वैसे फुल प्लास्टिक बॉडी है, मतलब थोड़ा भी लुक में फोकस नहीं किया है। इतना प्राइस पे कर रहे हो, थोड़ा तो लोगों को शो ऑफ करना चाहिए, वो कर नहीं पाते, इसको देखने में लगता है एक सस्ता वाला कीबोर्ड है। थर्ड नंबर कौन सा, इसका प्राइस। तो इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है भाई, प्रोडक्ट के हिसाब से मुझे बहुत ज़्यादा लगा। 2000 होने से 2200 होने से ठीक होता, मैक्सिमम 2200 होना चाहिए था, यहाँ पे 2600 है, बहुत ज़्यादा है। सो गाइस अभी आता है मेन कंक्लूजन पे कि ये प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए कि नहीं, 2500 पे करके ये प्रोडक्ट लेना चाहिए कि नहीं। तो मैं बोलूँगा मत लीजिए, इतना ज़्यादा पे मत कीजिए। आप HP का GK 320 ले लीजिए, इसका जैसा ऑलमोस्ट सेम है, और वो आपको 1300 से 1400 मैक्स जाएगा। 1400 का नीचे आपको वो कीबोर्ड मिल जाएगा और फुल वैल्यू फॉर मनी है। वो मैंने यूज़ किया, रिव्यू भी बना दिया, वो भी आप चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। तो वो काफ़ी बेटर कीबोर्ड है, वो भी आप ले सकते हो। सो गाइस मैं यहाँ पे वीडियो एंड कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।